सैमसंग का S26 अल्ट्रा है, 1,40,000 का फोन है। बउआ लिया, बउआ अनबॉक्सिंग करो, बउआ नाम बताओ। सैमसंग का S26 अल्ट्रा 1,40,000 रुपए का फोन है। बउआ नाम बताओ, क्या घर कहाँ हुआ? नाम आदर्श जायसवाल। आदर्श जायसवाल, घर बताओ। घर फुलवरिया हुआ। फुलवरिया हुआ। सैमसंग का S26 अल्ट्रा लिया है, 24 महीना में नो कॉस्ट में फाइनेंस भी हो जाएगा। आप लोग भी आइए रीमा इंटरप्राइजेज में, फाइनेंस भी हो जाएगा, कैश में मिल जाएगा, गिफ्ट भी मिल जाएगा। सैमसंग का लीजिए भैया, चंदन भैया लीजिए। सैमसंग का S26 अल्ट्रा 1,40,000 रुपए का फोन है। बउआ लिया है, आप लोग भी आइए रीमा इंटरप्राइज में, फाइनेंस भी हो जाएगा, कैश में मिल जाएगा। धन्यवाद।